काफी लोग होपलेस हो जाते हैं कि मैंने अपनी जिंदगी में इतने गुनाह किए हैं, अब तो मेरा कुछ भी नहीं हो सकता। रिमेम्बर, जब तक आप जिंदा हैं तब तक आप अपने सारे गुनाह अल्लाह से माफ करवा सकते हैं। जब आप अपनी गलती को रियलाइज करते हैं और सच्चे दिल से अपने गुनाहों की माफी मांगते हैं तो आप अल्लाह के बहुत करीब हो जाते हैं। गुनाह रिस्क को रोक लेता है। अगर आप चाहते हैं कि आपका रिस्क खुल जाए तो कसरत से इस्तगफार पढ़ा करें।